गाइस, अगर आप लोग जंगल में खो जाते हो और ये आवाज आप लोगों को सुनाई दे तो समझ लेना अब आप लोगों की जान नहीं जाने वाली है इस वीडियो को देखने के बाद। नंबर 1 गाइस, अगर आप लोग जंगल के पानी वाले एरिया पर हो और ये आवाज आप लोगों को सुनाई दे तो वहां से आप लोगों को भाग जाना चाहिए, क्योंकि वो एक खतरनाक क्रोकोडाइल है जो कि आपका इंतजार कर रहा है। नंबर 2 गाइस, अगर आप लोग जंगल पे कहीं घूम रहे हो और अगर आप लोगों को ये आवाज सुनाई दे तो आप लोग समझ जाना कि वो एक हाइनास का आवाज है, जो कि आप लोगों को वहां से भागना नहीं बल्कि बहुत जोर से भाग जाना है। नंबर 3 गाइस, ये एक हिप्पो की आवाज है जो कि आपको कुछ नहीं करेगा।